क्या आप जानते हैं कि ऐसा भी एक केला है जिसे कागजी केला या रबर बनाना कहते हैं? इसका हर गुच्छा 1000 से भी ज्यादा छोटे छोटे केलों से भरा होता है और इसकी अनोखी बनावट इसे हाथी की सूंड जैसा दिखने वाला बनाती है। लेकिन रुकिए, इसका हर केला बस एक उंगली जितना बड़ा होता है। एक गुच्छे में 70 से 80 परतें होती हैं और फूल आने के बाद इसका डंठल 2 मीटर से ज्यादा लंबा हो सकता है। क्या यह कमाल की बात नहीं है? यह अनोखा फल मूल रूप से दक्षिण पूर्व एशिया का है, लेकिन अब इसे चीन के गुआंगशी, यूनान और हैनान जैसे इलाकों में भी उगाया जाता है। कागजी केले का स्वाद खट्टा मीठा होता है, थोड़ा कसैला और जंगली केले की तरह लगता है। पर ध्यान दें, इसका व्यावसायिक महत्व ज्यादा नहीं है। इसे आमतौर पर सजावटी पौधे के रूप में उगाया जाता है। फिर भी यह गिलहरियों और पक्षियों के लिए एक लाजवाब स्वादिष्ट खजाना बन जाता है। प्रकृति का ऐसा अनोखा तोहफा वाकई देखने लायक है। तो दोस्तों, यह था कागजी केले का छोटा सा परिचय।